الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين وقال تعالى وأنذر عشيرتك الأقربين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قابل احترام بزرگو اور عزیز دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ایسی باتیں کہلوا دے جس پر ہمیں عمل کی توفیق نصیب ہو جائے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تسلی کے لیے کہ آپ کے پاس جو کوئی آیا وہ فرشتہ ہی تھا اور کوئی چیز نہیں ہے, آپ کو پیغمبری مل گئی, یہ تسلی دینے کے لیے کبھی عداس کے پاس اور کبھی ورقہ ابن نوفل کے پاس لے گئی. اور خود حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ بڑی سمجھدار تھی, اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس فرشتہ آیا اس کو بالکل پکا کرنے کے لیے, دل اطمینان ہو جا, اپنی عقل سے بھی ایک دلیل تلاش کی. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے فرمایا کہ آقا میرے قریب آ جاؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کی گود کے ساتھ بالکل لگ گئے. کہا کہ ابھی فرشتہ آپ کو نظر آ رہا ہے؟ کہا کہ جی ہاں نظر آتا ہے. برابر دیکھ رہے ہیں آپ؟ کہا کہ ہاں میں دیکھ رہا ہوں جبرائیل کو. اچھا, اس کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے سر پر سے لپٹا ہٹا دیا, تھوڑا سا جو اوڑھنی تھی وہ ہٹا دی سر پر سے. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی بھی نظر آ رہا ہے؟ کہا نا اب نظر نہیں آتا. کہا کہ بس اگر شیطان ہوتا تو شرماتا نہیں, وہ برابر نظر آتا, لیکن یہ شیطان نہیں ہے, یہ آنے والا فرشتہ ہے, اس لیے کہ میں نے پہلے جب تک سر ڈھانکے رکھا فرشتہ تھا, جب میں نے سر کھول دیا تو فرشتے کو بھی حیا اور شرم آئی, وہ ہٹ گیا وہاں سے, پتا چلا کہ یہ فرشتہ تھا. یہ عقلی دلیل حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے طور پر پیش کی, وہ بھی سمجھدار تھی, پڑھی لکھی تھی. پتا یہ چلا کہ خواتین جب سروں سے اپنے لپٹہ ہٹا دیتی ہیں تو رحمت کے فرشتے ان سے دور ہو جایا کرتے ہیں, حتیٰ کہ کہا کہ گھر میں بھی کم از کم وہ اپنے سروں کو ڈھانکے رکھے, فائدہ ہے. جب گھروں کے اندر رہتے ہوئے ان کے لیے حال ہے کہ سر کو ڈھانکے رہنا چاہیے,
कामकाज की वजह से अगर पूरा लुपट्टा और ओढ़ना न उड़ सकती हो तो कम से कम सर को तो वो ढांके रखे। हाँ, जब घर के मर्द हजरात दूर हो जाए तो उस वक्त वो दूसरे जो बदन पर चादर वगैरह है या लुपट्टा बड़ा वो हटा दे तो ठीक है, लेकिन सर को तो कम से कम ढांके रखना चाहिए। देखिए हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा, उनकी ये दलील है कि सर पर जब तक लुपट्टा रखा जिब्राइल नजर आ रहे थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, लेकिन जैसे ही लुपट्टा हटा दिया फौरन जिब्राइल अमीन का नजर आना बंद हो गया, वो दूर हो गए थे। बल्कि बाद जगह से पता चलता है कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा भी कि हजरत खदीजा के सर पर से लुपट्टा हट गया तो मुझे बड़ी शर्म आई, मुझे हया आई, हया माने भी कि मैं वहां पर रहूं किसी गैर के गैर महरम औरत के खातून के सर के ऊपर नजर पड़ी, अच्छी बात नहीं है। तो किस कदर एक जिब्राइल अमीन ने तवज्जो दिलाई है। हमारी माँ बहनों को इस पर बहुत ही ज्यादा एहतियात करना चाहिए। जब घरों का ये हाल तो फिर बाहर निकलते वो क्या होना चाहिए, बाहर निकलते वक्त जब वो सरों पर से लुपट्टा हटा देती है अल्लाह की रहमत में से बिल्कुल निकल जाती है। और हदीस शरीफ के अल्फाज है कि शैतान ऐसी औरतों की ताक में लग जाता है जब तक कि वापस घर लौट कर ना आवे, अल्लाह की रहमत से वो हट जाया करती है। बहरहाल हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत अबू बकर, हजरत अली, हजरत जैद, ये लोगों के ईमान कबूल कर लेने के बाद अब ये कि ईमान की दावत आहिस्ता आहिस्ता दुनिया के अंदर चलने लगी, फैलने लगी। हजरत जाफर रजी अल्लाह ताला हजरत अली के भाई हैं, वो अपने अब्बू के साथ जा रहे थे। एक मरतबा हजरत जाफर के साथ हजरत अब्दुल्ला के साथ जा रहे थे, अबू तालिब के साथ जा रहे थे, तो देखा कि हजरत अली और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे। तो अबू तालिब ने अपने बेटे जाफर से कहा, जाफर देखो बेटा कितना अच्छा मंजर है, जिस तरीके से तुम्हारा भाई अपने चचेरे भाई का कुव्वत बाजू बन गया, उनको साथ देने की सोच ली और उन पर उसने दस्त हक परस पर उनकी बात कबूल कर ली है, जाओ मेरा मशवरा है कि तुम भी एक तरफ नमाज में उनके खड़े हो जाओ और अपने चचेरे भाई यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मददगार बन जाओ। तो बाप ने पहले दिन तो हजरत अली को दिया, दूसरे दिन हजरत जाफर रजी अल्लाह ताला को भी तरगीब दी कि जाओ जाफर तुम भी ईमान ले आओ। दोनों बेटों को ईमान की दावत के लिए भेज तो रहे लेकिन खुद ईमान नहीं लाते। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का फैसला है, अल्लाह जिसको चाहे उसको तौफीक देता है। इसी तरीके से दूसरे सहाबा किराम के किस्से, एक वाकया लिखा है इसी सीरत के तहत कि हजरत आफीफ कुंदी जिनका नाम था शराहील असल, लेकिन बड़े पाकदामन थे इसलिए उनको आफीफ कहा करते थे। ये आफीफ कुंदी बड़े इतर के व्यापारी और ताजिर थे, बिजनेसमैन थे, यमन भी जाया करते थे। उन्होंने कहते हैं कि मैंने एक मरतबा देखा कि मीना के अंदर एक शख्स आया, उसने हाथ पैर धोए यानी वुजू किया और वो बहुत इत्मीनान से खड़े हुए नमाज के लिए। फिर एक बच्चा आया, उस बच्चे ने वुजू किया, वो भी खड़ा हो गया। फिर एक खातून आई, हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला वहां से गुजर रहे थे तो वो आफीफ कुंदी ने पूछा कि अब्बास ये लोग कौन है, ये क्या कर रहे हैं। कहा कि ये मेरा भतीजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और वो एक दीन लेकर आया है अल्लाह पाक की तरफ से, वो उस दीन हक का ऐलान करता है और उसी की बातों पर वो अमल कर रहा है। और वो दूसरा जो बच्चा है वो अली है, वो भी मेरा भतीजा है, वो अबू तालिब का बेटा है और वो अबू तालिब का बेटा अली उसने भी उसकी बात को कबूल कर लिया है। और दूसरा जो वो खातून है वो मेरे भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बीवी है और वो खदीजा उनका नाम है, वो भी उसके हाथ पर ईमान ला चुकी है। इसलिए उसने कहा, कहते हैं हजरत आफीफ कुंदी कि वो मंजर इतना प्यारा लगा कि मैं अब अपने आप को बर्दाश्त न कर सका, अब मैं दिल में ये तमन्ना करता रहा, इस्लाम फौरन कबूल कर लिया उन्होंने, और कहते हैं मैं दिल में तमन्ना करता रहा कि काश के इस्लाम लाने का चौथा नंबर मेरा होता। वो पूरी जिंदगी इस पर अफसोस करते रहे कि कितने लोगों ने ईमान कबूल कर लिया, उसके बाद मैंने ईमान कबूल किया, काश के चौथा नाम मेरा होता तारीख के अंदर के मैंने इस्लाम कबूल किया। इसी तरीके से हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह ताला, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला ने तो बस फिर ये ओढ़ना बिछोना बना लिया, कितने लोगों को ईमान की दावत दी,
کتنے لوگ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ کے ذریعے سے اللہ کے نبی کے پاس آئے اور ایمان قبول کیا، جس میں سے عثمان ابن عفان، عثمان ابن مزعون، سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ اور دیگر صحابہ کرام کی ایک لمبی چوڑی تعداد ہے، جو حضرت ابو بکر سب کو لے لے کر آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ بڑے زبردست صحابی ہے، دبلے پتلے ہیں لیکن کمزور ہے لیکن بڑے عقل مند ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن اور حدیث کا علم بڑا عجیب عطا فرمایا ہے، کہتے ہیں کہ پانچ عبداللہ اسلامی تاریخ کے اندر ایسے ہوئے، عبادل خمسہ جن کو کہا جاتا ہے، پانچ عبداللہ جنہوں نے دھوم مچائی ہے قرآن اور حدیث کے اندر، جنہوں نے دھوم مچا رکھی، جدھر دیکھو پانچ عبداللہ ہی نظر آتے ہیں. اس میں سے ایک عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہے، پتلی پتلی ٹانگوں والے. یہ کہتے ہیں کہ میں بکریاں چرایا کرتا تھا مزدوری پر. عقبا ابن ابی معیط یہ بڑا نالائق قسم کا آدمی ہے، اس نے بہت تکلیف پہنچائی ہے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو. تو یہ عقبا ابن ابی معیط کی بکریاں چراتا تھا میں. ایک مرتبہ میں نے دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی ابو بکر دونوں وہاں سے جا رہے ہیں، اب ان کو بھوک ہوگی کافی. تو میں نے کہا کہ بھائی کوئی ایسی بکری دودھ والی ہو تو دو جس سے ہم دودھ نکال کر پیئیں. کہا میں تو نوکر ہوں، مزدور ہوں، میں نہیں دے سکتا آپ کو، میرے مالک کی اجازت نہیں، ان کی اجازت کے بغیر نہیں دے سکتا. کہا بہت اچھی بات. کہا کوئی ایسی بکری بتا دو جو بالکل دودھ پر سے اتر گئی ہو، جس سے تم لوگ فائدہ نہیں اٹھاتے اور تم کو تمنا بھی، امید بھی نہ ہو کہ کبھی یہ تم کو فائدہ دے گی. کہا ایسی بکری ہے، میں وہ لا کر دیتا ہوں آپ کو. تو بالکل ایسی بکری جو دودھ سے اتر چکی تھی، جس سے کوئی امید اور توقع وابستہ نہیں تھی، وہ لا کر دی. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایسی بکری کے تھن پر ہاتھ پھیرا، اور ہاتھ پھیرا تو اس کے تھن جو ہے وہ دودھ سے بھر گئے. ابن مسعود کہتے ہیں میں نے تو یہ معجزہ دیکھا، معجزہ دیکھتے ہی میں نے تو ایمان قبول کر لیا کہ واقعی یہ نبی حق ہے. میں نے جب پوچھا کہ کیا دعوت دیتے تو دعوت بھی انہوں نے بتلا دی تھی کہ میں یہ دعوت دیتا ہوں. تو کہتے ہیں میں نے دودھ پیا، ابو بکر نے پیا، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، سب نے پیٹ بھر کر پیا. اور پھر آقا نے بکری کے اوپر ہاتھ پھرا کر کہا کہ اے دودھ واپس تو اس کے اندر چلا جائے، اس کے تھن کے اندر، یعنی جتنا دودھ آ چکا ہے تھن کے اندر وہ واپس سوکھ جائے، ختم ہو جائے. اتنا کہنا تھا کہ ساری بکری جیسے پہلے تھی ویسے ہی ہو گئی، ویسے ہی معاملہ ہو گیا پورا. تو ابن مسعود نے ادھر ایمان قبول کر لیا، ان کی ایمانداری کے مالک کی اجازت کے بغیر انہوں نے دودھ نہیں دیا، اور ادھر یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا معجزہ ظاہر ہونا تھا اور ابن مسعود کا ایمان لانا تھا. تو ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ بھی ایمان قبول کر لیا. اسی طریقے سے حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں دو تین رات تک خواب دیکھتا رہا کہ میں بہت اندھیری میں ہوں اور اندھیری سے اندھیری میں چلا جاتا ہوں، لیکن اچانک کوئی آفتاب و مہتاب اور کوئی روشنی ظاہر ہوئی، اور میں نے دیکھا کہ اس روشنی کے اندر مجھ سے پہلے ابو بکر اور حضرت علی یہ پہل کر چکے ہیں. تو میں نے دیکھا کہ میں سیدھا اٹھنے کے بعد ابو بکر کے پاس گیا کہ کیا معاملہ ہے. صدیق اکبر نے کہا بڑا سمجھدار آدمی ہے تو، اور تو پیچھے رہتا ہے، چل میں تجھے لے کر چلوں. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس لے کر آئے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سیدھے سادھے انداز میں ایمان کی دعوت دی، انہوں نے قبول کر لی. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے تو باقاعدہ تحقیق کے لیے اپنے بھائی کو بھیجا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس. اور یہ کہ انہوں نے تین دن رہے، جا کر اپنے بھائی کو کہا کہ میں شاعر بھی ہوں، میں جادوگر بھی ہوں، میں کاہن نجومی فال دیکھنے والا بھی ہوں، لیکن وہ جو دعوت دے رہا اور جو کلام سنا رہا اس کے کلام میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے، وہ سچا کلام ہے، ہم کو چلنا چاہیے. ابو ذر غفاری کہتے ہیں کہ میں پہنچا، امتحان بھی لیا، میں نے دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دیکھ کر میں سمجھ گیا کہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہے، کوئی جھوٹے آدمی کا چہرہ ایسا نہیں ہو سکتا. فوراً میں نے آپ کے دست حق پرست پر ایمان قبول کر لیا. یہ تھے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ. حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں ملک شام ہوتا ہوا بصرہ پہنچا. جب میں بصرہ پہنچا تو میں نے دیکھا کہ ایک جگہ کے اوپر ایک عیسائی پادری اپنے سوما اور اپنے چرچ سے وہ باہر آیا، اور اچانک کہنے لگا کہ کوئی مکہ والے لوگ آئے ہیں یہاں پر، یہ جو بازار ہے بازار کے اندر کوئی مکہ والا آدمی ہے.
तो हजरत तलहा कहते हैं कि मैं जब वो बार बार पुकारता रहा तो मैंने कहा कि जी हाँ, मक्का का रहने वाला मैं हूं। कहा कि तुम यहां पर हो, मक्का के अंदर कोई नई बात जाहिर हुई? अहमद सल्लल्लाहु अलैहि, उसने कहा अहमद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जाहिर हो गए। कहा अहमद? कहा जी अहमद इब्ने अब्दुल्लाह इब्ने अब्दुल मुत्तलिब। उनके जाहिर होने का, उनके नबुवत के ऐलान करने का बिल्कुल वक्त आ चुका, ये वही महीना है। वो कहने लगा, बसरा में बैठकर वो पादरी कहने लगा कि अहमद जो बेटा है अब्दुल्लाह का और अब्दुल्लाह जो बेटा है अब्दुल मुत्तलिब का, तो अहमद की नबुवत के ऐलान करने का वक्त आ चुका है, ये महीना वही है। और वह नबीउल अंबिया, वो नबियों के नबी होंगे, वो आखिरुल अंबिया और वो आखिरी नबी होंगे। तो गोया उनके जाहिर होने का वक्त आ गया है, और तुम सुन लो, अगर उनको देख लो तो उनके हाथ पर ईमान ले आना। ये कहा हजरत तलहा से। तलहा कहते हैं मैंने सब सफर का काम छोड़ दिया और मैं तेजी के साथ बहुत जल्दी से मक्का पहुंचा। मक्का आकर लोगों से मैंने पूछा कि यहां पर कोई नई बात पेश आई है? कहा कि जी हां, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला इब्ने अब्दुल मुत्तलिब ने नबुवत का दावा किया है, रिसालत का दावा किया है। वो हमारे बुतों की बुराई का बयान करता है और एक अल्लाह वहदहू ला शरीक ला की दावत देता है। वो अमीन और सादिक जिसके पास अमानतें रखवाते थे, जिसके पर जो सच्चा बोलता था, वो मोहम्मद ने अजीब बात की है। वो नबुवत और रिसालत की बातें कर रहा है, एक अल्लाह की वहदानियत की बातें कर रहा है। सब ताज्जुब से कह रहे थे। हजरत तलहा कहने लगे तो क्या है, बहुत ताज्जुब की बात नहीं है? वो बिल्कुल सच और हक बात कह रहे हैं। मैंने बसरा के बाजारों के अंदर रहने वाले और चर्च में रहने वाले पादरी को असल चीज ये बोलते हुए देखा है। चलो जल्दी से उनके हाथ पर ईमान कबूल कर लो। कहते हैं फौरन गए और हजरत तलहा ने तो ईमान कबूल कर लिया। सहाबा की एक छोटी सी जमात तैयार हो गई, जिसमें हजरत अरकम रजी अल्लाह तआला भी है, हजरत अम्मार, हजरत सुहैब और कुछ खवातीन भी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अभी तक बहुत छुप छुप कर नमाज पढ़ रहे थे। कहीं जहां जगह मिल जाती वहां पढ़ते थे, इबादत करते थे। अब यह है कि अपने मिलने की जगह और जमा होने की जगह, मशवरा करने की जगह कहां बनाई जाए, ये फिक्र थी। तो हजरत अरकम रजी अल्लाह ताला, जिनका मकान सफा पहाड़ी के ऊपर था या उसके बिल्कुल करीब था, अब तक सफा मरवा के ऊपर एक दरवाजा था, वहां पर लिखा हुआ था बाबुल अरकम। अब सफा मरवा पर से ये दरवाजे पर से ये नाम हटा दिया गया है, वरना हजरत अरकम रजी अल्लाह ताला जहां वो लगा हुआ है वहीं पर वो सफा पहाड़ी है और वहीं पर आपका मकान था हजरत अरकम रजी अल्लाह ताला का। ये समझिए कि इनका मकान सबसे पहला मशवरे की जगह इस्लाम में, तबलीग के लिए सबसे पहला मरकज अगर कोई है तो वह हजरत अरकम रजी अल्लाह ताला का मकान है। हजरत अरकम रज़ी अल्लाह तआला इनके मुतालिक और इनके बेटों के मुतालिक कुरान करीम की आयतें भी नाजिल हुई है। बड़े होशियार और बड़े अकलमंद और बड़े दीनदार आदमी हैं। इनके बेटे हैं हजरत ज़ैद इब्न अरकम रज़ी अल्लाह तआला। खैर, तो हजरत अरकम रज़ी अल्लाह तआला का घर ये मशवरे की जगह बना। सहाबा यहां पर दरवाजा बंद करके अंदर बैठते थे और इस्लाम की और ईमान की बातें होती थी, दीन की बातें होती थी, मशवरे होते थे। 3 साल के तक तो अंदर सब ये काम होता रहा, लेकिन जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला ईमान लाए हैं तो फिर उसके बाद तो ये कहा गया कि अब चुपके चुपके नहीं। हजरत उमर ने तो कहा था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब उनके ईमान लाने का किस्सा आएगा तो बताएंगे, लेकिन हजरत उमर ने आकर इतना कहा कि आप जिस दिन ये दावत देते वो हक है या नहीं? बिल्कुल हक है, तभी तो दावत दे रहा हूं। तो कहा कब तक आप छुपकर नमाज पढ़ेंगे, इसको अलग ऐलान क्यों नहीं करते? कहा उमर ये बेचारे सब कमजोर है, दुश्मन इनके हैं, मुखालिफ मारेंगे। कहा मजाल किसकी है, चलिए हम आते हैं साथ में, मैं आगे आगे रहता हूं, किसी की मजाल हो। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के सामने कौन आए? जिसको अपनी उम्र खत्म करवानी हो वो आ जावे, जिसको अपनी जिंदगी का आखिरी दिन देखना हो, उमर का आखिरी दिन देखना हो अपनी जिंदगी का, वो आए उमर के सामने। हजरत उमर अलल ऐलान लेकर चले हरम के अंदर और लिखा तारीख में कि जहां चाहते, जी चाहते, जैसा चाहते इबादत करते थे, कोई के अंदर रोकने की मजाल नहीं होती थी। हाँ, इक्का दुक्का अकेले मुसलमान होते तो लोग उनके ऊपर हाथ उठा लेते हैं, लेकिन हजरत उमर रजी अल्लाह तआला पर हाथ उठाने की मजाल किसी की नहीं थी। बड़ी हिम्मत के साथ सबको लेकर जाते, अल्लाह के नबी आप आगे चलिए मैं पीछे हूं, मजाल क्या है किसी के कोई आपके ऊपर हमला कर दे।
अब इधर कुरान करीम की आयत नाजिल हुई थी कि फसदा बिमा तुमर वारिदानिल मुशरिकीन, इनको छोड़ दीजिए कुफारों को और मुशरिकीन की परवाह न कीजिए, इनसे खौफ न खाइए आप, और आपको जो हुक्म दिया जा रहा है वो हुक्म को आप पूरा कीजिए। दूसरी जगह पर इरशाद फरमाया अल्लाह पाक ने कि वह अंदिर अशीरतकल अकरबीन, अपने करीबी रिश्तेदारों को डराइए। सबसे पहला हुक्म आया कि अब दावत और तबलीग चुपके चुपके नहीं, अब तो अलल ऐलान आपको दावत देनी पड़ेगी, खुल्लम खुल्ले आपको दावत देनी पड़ेगी। बहरहाल नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुल्लम खुल्ला दावत देना शुरू किया। किस तरीके से? कहा कि सफा पहाड़ी के ऊपर गए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चादर हिलाई। अरब में जब कोई ऐसा अहम वाकया होता तो उसके लिए चादर हिलाई जाती थी, तो लोग सारे के सारे जमा हो जाते। यहां पर भी ये हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने चादर हिलाई, सब समझे कि कोई बहुत अहम बात है, सब लोग वहां पर जमा हो गए। और वो मशहूर वाकया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए मक्का वालो, अहले कुरैश, अगर मैं ये कहूं कि इस पहाड़ी के पीछे तुम्हारा दुश्मन है और वो दुश्मन तुम्हारे ऊपर हमला आवर होगा, तो क्या तुम मेरी बात को मानोगे? तुम यकीन कर सकते हो? तो अहले कुरैश ने कहा कि मोहम्मद, तुमको मालूम है कि हम कुरैश हैं, और कुरैश कौन है? जिनके ऊपर आज तक कोई गालिब नहीं आया है, किसी की मजाल और हिम्मत नहीं है। ये कुरैश खानदान जो, इनको कुरैश क्यों कहते हैं? इसीलिए कहते हैं कि एक बहुत बड़े जानवर का नाम था, ऐसा जानवर था कि जो तमाम दूसरे जानवरों के ऊपर जो गालिब आ जाता था। बादों ने कहा एक मछली थी ऐसी, और वो मछली ऐसी थी कि जो छोटी छोटी मछलियों को खा जाया करती थी, उसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता था। तो कहा ये कुरैश फैमिली और कुरैश खानदान, ये भी अरब में ऐसा ही था कि इसका मुकाबला करने की मजाल किसी में नहीं थी, ये सब पर गालिब आ जाता था, इस वजह से इनको कुरैश कहा जाने लगा। वरना बनी अब्द मनाफ और बनी हाशिम वगैरह, तो कुरैश इस वजह से इनको कहते हैं। बहरहाल तो कहा तुमको तो मालूम है कि हमको कुरैश क्यों कहा जाता है, मजाल नहीं किसी की कोई हमारे पर हमला आवर हो, लेकिन तुम सादिक और सच्चे हो, तुम्हारी जबान से कभी झूठ निकला नहीं है, लिहाजा तुम कहोगे अगरचे हमारी तबीयत के खिलाफ है, लेकिन हमें बात मानना पड़ेगा। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि देखो, मैं तुमको डराता हूं कि अल्लाह रब एक अल्लाह वाहदहु पर ईमान ले आओ, वरना जहन्नम है, और वो बहुत करीब है कि मरने के बाद तुमको जहन्नम में दाखिल होना पड़ेगा, और जहन्नम की आग तुमको जला देगी, ये तुम्हारे माबूद कुछ नहीं कर सकते तुम्हारा। तो कहते हैं कि अबू लहब वो आपका चचा था, जिसने आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वक्त अपनी बांदी को आजाद कर दिया था, वही अबू लहब हाथ झिड़कते हुए खड़ा हो गया और उसने कहा कि तब बल्लक अली हाजा जमा था ना, तूने इसके लिए हमको जमा किया था, तेरे हाथ खाक टूट जाए बर्बाद हो जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खामोश रहे, आप कुछ नहीं बोले। हक तबारक ताला ने पूरी सूरत नाजिल फरमाई कि तब्बत यदा अबी लहब वतब, ए अबू लहब, तूने तो हमारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए बद्दुआ के अल्फाज इस्तेमाल किए, हमने तो तेरी बर्बादी का फैसला कर लिया है, हमने तो तेरी बर्बादी का फैसला किया कि बदन में ऐसी बीमारी लग गई, घर वालों ने भी निकाल दिया, घर के कोने में बाहर रख दिया, और जब मरा है तो चार काले गुलामों को बुलाया, हबशियों को, उन्होंने लकड़ी के जरिए से खदेड़ते हुए ले गए, खड्डा गड़ा खोदा और उसमें डालकर बड़े बड़े काले पत्थर डाल के उसको दबा दिया उसके अंदर, यह हाल हुआ। और उसकी बीवी नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए सोख्ता लकड़ियां लाती थी, जंगल से लकड़ियां लाती थी और वो कांटे लाती थी, उसका गठरा बनाती थी, और गठरा बनाने के बाद फिर वो ऐसी रस्सी बांध देती थी जो गले में, यानी गिरने न पावे, वो हाथ छोड़ के चलने की आदत, तो वो लकड़ियां लेकर आती थी और वो रस्सी बांधी हुई थी। आने लगी एक दिन तो वो हुजूर के लिए कुछ तसव्वुर ख्याल कर रही थी, रास्ते में उसको ठोकर लगी, ठोकर लगी तो लकड़ियों का गट्ठा और भारा जो था वो गिरा, लटक गया, और रस्सी तो थी, वो रस्सी गले में आ गई और उसके गले का फांसा बन गया, वहीं पर उसका भी दम निकल गया। तो ये मियां बीवी जो दोनों नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए दुश्मन बने हुए थे, दोनों को अल्लाह तबारक ताला ने ऐसी मौत दी। अबू लहब ने हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सताने में कोई कसर नहीं छोड़ी। यही वो अबू लहब है जिसके दो बेटे थे,
एक का नाम उतबा और दूसरे का नाम उतैबा। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को नबुवत मिले, उस नबुवत से पहले आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दो बेटियां हजरत रुकैया और हजरत उम्मे कुलसूम इस उतबा और उतैबा के निकाह में थी। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दोनों बेटियों का निकाह उम्मे कुलसूम और रुकैया का अबू लहब के दो बेटे उतबा और उतैबा से कर दिया गया था। यह उतबा और उतैबा को बाप ने मजबूर किया कि तलाक दे दो। हुजूर को तकलीफ पहुंचाने के लिए बाप ने बेटों को मजबूर किया, बेटों ने तलाक दे दी। तो कहते हैं कि वो खुशनसीब हजरत उस्मान इब्न अफ्फान थे कि यके बाद दीगरे एक के बाद एक दोनों बेटियां हजरत उस्मान के निकाह में आई। एक बेटी का इंतकाल हुआ तो दूसरी बेटी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दी और फरमाया कि ए उस्मान, अगर दूसरी जब बेटी का दूसरी बीवी यानी हजरत उस्मान की और आका की दूसरी बेटी का जब इंतकाल हुआ तो कहा उस्मान अगर मेरे पास 10 बेटियां होती तो यके बाद दीगरे में तेरे निकाह में दे देता। इससे अंदाजा लगाइए हजरत उस्मान इब्न अफ्फान का। हजरत उस्मान इब्न अफ्फान जो है वो अपने ईमान लाने का किस्सा बयान करते हैं कि मेरी खाला वो कहानत पसंद थी। यानी कहानत किसको कहते हैं कि आइंदा होने वाले मुस्तकबिल के हालात, हाथ की लकीरों को देखकर, पेशानी की लकीरों को देखकर, गोया या तो दुनिया के उतार चढ़ाव को देखकर, ऐसी कोई वो नजूमी जिसको कहते हैं, वो हालात बयान करने वाले लोग, फाल देखने वाले लोग जो हकीकतन उस जमाने में थे। तो गया कहते कि मेरी खाला, मैं जब घर के अंदर आया तो एक दिन मेरी खाला कहने लगी या उस्मान या उस्मान या उस्मान, अबशे खुश हो जा, तेरे लिए मुबारकबाद ही है और तू ऐसा ऊंचा बनेगा और तेरे पास एक पाक बास खातून से तेरी शादी होगी, दूसरी पाक बास खातून से तेरी शादी होगी और तू बहुत ऊंचा होगा, तेरा मकाम बहुत ऊंचा होगा, एक दीन कायम होगा, ऐसी ऐसी बातें कर दी। हजरत उस्मान कहते हैं कि मैंने कभी किसी दीन का जिक्र नहीं सुना था, कभी मेरी शादी के मुतालिक सोचा नहीं था, आज खाला को क्या हो गया कि वो ऐसी ऐसी बातें कर रहे हैं। मैं घर में जा गया तो जब सुना तो मैंने खाला से कहा, खाला दिमाग तो ठिकाने है आपका, ये क्या हो गया है, जिस दीन का तस्केरा नहीं सुना उस दीन की बातें आप कर रही है, ये बात क्या है और क्या शादी की बातें कर रही है, मैंने कभी सोचा भी नहीं सब बातें क्या हो रही है। कहा उस्मान तू बहुत खुश हो जा, बहुत ऊंचे नसीबे वाला है, बहुत ऊंचे मुकद्दर वाला है। ऐसी अजीब और गरीब हुजूर की तरफ इशारा कर रही थी कि गोया एक मोहम्मद पैदा हो रहे हैं और वो नबी है और वो नबी आखिरुज़्ज़मा है, वो हक है और तू उन पर हक ईमान को कबूल करेगा और तेरा मकाम बहुत ऊंचा होगा। कहा मेरा उठना बैठना हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला के साथ था, मैं हजरत अबू बकर के पास गया। कहा अबू बकर ये क्या है, मैंने कुछ सुना आपके मोहम्मद कुछ ऐसी बात कर रहे हैं और यहाँ पर मेरी खाला घर में कुछ अजीब व गरीब किस्म की बातें कर रही है। तो कहा उस्मान तुझे पता नहीं, तू बड़ा अकलमंद आदमी है, तू तो बहुत होशियार आदमी है और अब तक तू कैसा दूर है इस दीन से, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, चल जल्दी से चल मैं तुझे ले चलूं मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास। कहा उस्मान ये बताओ जिन बुतों को तुम पूजते हो ये बुत तुम्हारा क्या फायदा करते हैं। कहा कुछ भी नहीं। कहा आज तक हम लोग सब गुमराही में थे। हजरत अबू बकर ने कहा कि ये तो कागज मट्टी के हैं और ये हम बनाए तो बनते हैं और ये हमारा कोई फायदा नहीं करते, बल्कि इनकी वजह से हमारा नुकसान ही नुकसान है, आखिरत में मैं अल्लाह के सामने हाजिर होकर जब क्या जवाब देंगे। कहा बात तो सही है। कहा चलो हम चलते हैं। चलना चाहते थे कि अचानक सामने से नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। हजरत अबू बकर दौड़े दौड़े गए, हजरत आका नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के कान में कुछ बातें कही और कान में जब बातें कही तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, बैठ गए सामने और हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला को ईमान पेश किया, दावत पेश की। फौरन हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला ने ईमान कबूल कर लिया। वो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला के निकाह में जब अपनी दो बेटियां दी और 10 बेटियों के देने का इजहार फरमाया कि उस्मान बेटियां नहीं है वरना एक के बाद दीगरे तेरे निकाह में बेटियां दे देता। बड़े शर्मीले बड़े बाहया थे हजरत उस्मान इब्न अफ्फान रजी अल्लाह तआला। 1,24,000 नबी आए हैं दुनिया में, 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलाम और उनके सहाबा, तो 1,24,000 अंबिया के सहाबा में से हजरत उस्मान दुनिया में वो वाहिद और अकेला आदमी है कि जिसके निकाह के अंदर एक नबी की दो बेटियां। दुनिया के अंदर कोई शख्स ऐसा नहीं है कि जिसके निकाह में नबी की दो दो बेटियां हो, ये हजरत उस्मान है। इसीलिए उस्मान को जिन्नूरैन कहा जाता है,
दो नूर वाला। बाज़ लोग हज़रत उस्मान को उस्मान गनी कहते हैं, वो गनी मालदारी की वजह से कि जो खजानों के मालिक थे, लेकिन हजरत उस्मान का जो एक दूसरा लकब है वो जिन्नूरैन, दो नूर वाला, यानी नबी की दो बेटियां आपके निकाह में हैं, उसकी तरफ इशारा किया जा रहा है। इधर हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला वो भी इस्लाम में दाखिल होने के लिए आए, बड़ा अजीब उनका किस्सा हुआ। हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला जो चचाए नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के, हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला ने एक मरतबा कहीं शिकार करके आ रहे थे, हाथ में तीर कमान था उनके, तो अब्दुल्लाह इब्न जुदान उसकी बांदी जो थी उसने हजरत हमजा को कहा कि हमजा तुमने कुछ सुना? कहा कि क्या हुआ? कहा क्या हुआ, आज तुम्हारे भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अबू जहल ने बहुत गालियां दी हैं, बहुत सख्त और सुस्त कहा है। कहा कि अच्छा। इधर हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला बहुत जलाल के अंदर आए, बहुत गुस्से के अंदर आए, और वही तीर कमान लेके सीधे पहुंच गए उसके पास, अबू जहल के पास। अबू जहल हरम के अंदर बैठा था, वो अपने साथियों के पास, अपने तमाम चेलों के दरमियान में बैठा हुआ था। हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला बहुत गुस्से में थे, अपनी तीर कमान निकाला और जोर से सर के ऊपर दे मारा अबू जहल के, यहां तक कि फट गया सर, खून निकलता हो गया। कहते हैं कि सारे साथी मदद करने के लिए तैयार हो गए अबू जहल की, लेकिन अबू जहल में भी ये बात थी कि उसने कहा नहीं, कोई हमजा का रास्ता नहीं रोकेगा, हमजा को कोई बुरा मत कहो, आज मैंने भी तो शरारत की उसके भतीजे के साथ। जालिम कहने लगा कि मैंने उसके भतीजे को सताया है और वो हक पर है, वो जो चाहे वो कर सकता है, उसको करने दो। हाँ, लोगों ने ये डांटा और कहा कि हमजा तू भी साबी हो गया। देखिए, एक लफ्ज सहाबी, जिसने हुजूर को ईमान की हालत में देखा और मौत भी ईमान पर आया, उनको सहाबी कहते हैं। लेकिन जो बेदीन हो, जिसका कोई दीन ना हो, उसको सहाबी कहा जाता है। तो ईमान लाने वालों को सहाबी कहते थे, लेकिन ये लोग कुफारों दूसरा नाम रख दिया था और कुफार कहते थे सहाबी। तो कहा है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमजा तू भी सहाबी हो गया है, अपने बाप दादा के दीन को छोड़ दिया है। हजरत हमजा ने कहा कि जी हाँ, मैंने बाप दादा हालांकि अभी ईमान नहीं लाए थे, लेकिन अब कहने लगे कि मेरा सीना खुल गया है, मेरा भतीजा मोहम्मद जो कुछ कहता है वो हक है, और मैं ऐलान करता हूं कि मैं उस पर ईमान ले आया हूं, मैं उस पर ईमान ले आया हूं। तुम लोग सब गलती पर है, तुम लोगों को सबको एक दिन आना पड़ेगा, और तुम लोगों में अब किसी की मजाल हो तो मेरे भतीजे का रास्ता रोक कर देखो, अब मैं मेरे भतीजे का पूरा पूरा साथ दूंगा। हजरत हमजा ये कहकर घर तो चले गए, तैयारी करना चाह रहे थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आने की, कि हजरत हमजा कहते हैं कि मेरा दिल पलटने लगा, शैतान मुझे वसवसे डालने लगा कि तू तो कुरैश खानदान का सरदार है, तू तो अपनी फैमिली का बड़ा आदमी है, और तूने ईमान कबूल कर लिया तो तेरी तो नाक कट जाएगी, तुझे कोई सलाम भी नहीं करेगा, तुझे कोई पहचानेगा नहीं। शैतान वसवसे डालने लगा। अब मेरे दिल में तरद्दुद और तजब्जुब आया कि मैं वहां पे ईमान का ऐलान करके आया हूं और यहां पर ये मेरा क्या मामला है। मैं बहुत परेशान था। कहा कि मैं रात भर बेचैनी की कैफियत गुजारता रहा, मैं ये दुआ करता रहा कि या अल्लाह जो हक है वो मेरे दिल में उतार दे और बातिल को निकाल दे। कहते हैं कि मैं बहुत परेशान था, इसी असना में उठकर मैं हरम पाक में गया और हरम शरीफ में मैंने हाथ उठाकर दुआएं शुरू कर दी बारी ताला के पास कि अल्लाह मेरे सीने को हक से भर दे, अगर ये मोहम्मद भतीजे का लाया हुआ दीन हक है तो इसके लिए मेरे सीने को खोल दे, और अगर ये बातिल है तो इसके ख्याल को भी मेरे सीने से निकाल दे। कहते मैं अभी दुआ मांग रहा था, हाथ भी नीचे नहीं रखे थे कि अल्लाह ने शैतानी ख्यालात को दूर से निकाल दिए, दीन इस्लाम मेरे सीने में जम गया और मैं अब सीधा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास पहुंच गया। आपके दस्त हक परस्त के ऊपर मैंने ईमान कबूल कर लिया, अपना दिल बिल्कुल साफ कर लिया और कहा भतीजे अब अलल ऐलान दावत दे, तुझे कौन रोकता है, मैं भी देख लेता हूं। रिश्तेदारों का अगर ऐसा साथ मिल जाए तो मामला और बढ़ जाएगा। कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने वो सफा पहाड़ी के नीचे जिस तरीके से जमा किया था, दूसरे दिन हजरत अली करमल्लाह वजहु से कहा कि अली कुछ खाने पीने की दावत का इंतजाम करो, खाने पीने की दावत का इंतजाम करो और अपने रिश्तेदारों को सबको जमा करो। तो कहते एक प्याला दूध एक आदमी पी सके इतना, एक बकरी का जो है वो आगे का गोश्त का हिस्सा जो आता है और अदला जिसको कहा जाता है मुकद्दम, वो हिस्सा एक टांग, एक दो आदमी खा सके इतना गोश्त,
और कुछ चावल जो बनाया था, यानी दो तीन आदमी मुश्किल से खा सके इतना खाना बनाया था। और जब हजरत अली ने ऐलान करके सबको जमा कर लिया तो 40 आदमी जमा हो गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजजा भी जाहिर हो गया कि वो खाना 40 आदमियों ने खाया, उसके बावजूद खाना ऐसा कैसा ही बचा हुआ है। पूरे 40 आदमियों ने खाना खा लिया लेकिन ऐसा ही मौजूद है। लेकिन खाने से फारिग हुए तो अबू लहब ने फिर वो शोर किया और कहा कि कल तूने हमको जमा किया था और इसके लिए जमा किया था, आज फिर उसी चीज के लिए जमा किया, चलो मुझे तो नहीं सुनना है, चलो भागो यहां से सब रिश्तेदार। लिहाजा सारे रिश्तेदार अलग हो गए। फिर दूसरे दिन हजरत अली रजी अल्लाह तआला को हुक्म दिया कि अली फिर खाने का इंतजाम करो, आज फिर अपने खानदान के लोगों को जमा करें। बनी अब्दुल मुत्तलिब, तो जिसमें आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के आमाम यानी चचा और बनी आमाम चचा की औलाद, सारे चचेरे पूरी फैमिली जमा हो गई नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की। दूसरे दिन भी यही हुआ कि ये लोगों ने शोर इतना बर्पा कर दिया और कहा कि देखो मोहम्मद ने जादू कर दिया। ये जादू का किस्सा पहले दिन से चला है, यानी जब कोई, ये लोग ये कहते थे कि कोई मौजजा बताओ, जब मौजजा जाहिर होता था तो ये लोग उसको जादू कहते थे। तो आज भी अबू लहब ने कहा कि मोहम्मद ने हमारे खाने के ऊपर भी जादू कर दिया है, हमें तो कोई चीज नजर नहीं आती, सब इसी की चीजें नजर आती, चलो यहां से भाग जाओ, हम कोई इसकी बात को कबूल नहीं करेंगे। लिहाजा ये लोग चले गए। इधर क्या हुआ, अब ये लोग आपस में मशवरा करने लगे कि हजरत हमजा भी ईमान ले आए हैं और बड़ी तादाद रोजाना मुसलमानों की बढ़ती चली जा रही है तो क्या करें। वलीद इब्ने मुगैरा ये उसके पास पहुंचे। वलीद इब्ने मुगैरा बहुत बड़ा आलिम भी था और बहुत बड़ा मालदार भी था। कितना मालदार आदमी था, उस जमाने के अंदर ताइफ से लेकर के मक्का तक की सारी जमीन का मालिक वो था। कहते हैं कि उस जमाने में 1,00,000 दिरहम रोजाना की उसकी इनकम थी और अकेला था, बेटा बेटा कोई नहीं था उसका, कोई नहीं था दुनिया के अंदर, वो अकेला शख्स था 1,00,000। और ये ताइफ के, ताइफ तो आज भी बहुत बेहतरीन जगह है, कहते हैं कि सबसे बेहतरीन अरब में फल फ्रूट उगते हैं तो ताइफ के इलाके में। ताइफ अगर पूरा अरब गर्म है लेकिन ताइफ ठंडा रहता है, लोग घूमने करने के लिए जाते हैं, बहुत अच्छी जगह है। और क्यों ना होती और क्यों चीजें न उगे, मेरे आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का खून और उनकी उसके कतरे उस जमीन के ऊपर गिरे हैं और नबी के खून के कतरे जहां पर भी गिरे हैं बस वहां के लोगों के हालात बदल गए हैं, दिल बदल गए लोगों के, दुनिया बदल गई लोगों की। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का मामला बहरहाल। तो ये वलीद इब्ने मुगैरा बड़ा जादूगर भी है, काहिन और नजूमी भी है, शायर भी है और ये अपने जमाने का आलिम भी है। अब मामला ये है, हाँ वलीद इब्ने मुगैरा के मुतालिक बातें करता चलूं, कुरान करीम ने इसके लिए हराम जादे का लफ्ज इस्तेमाल किया है कि बदनाम जमाना है ये, हराम इसका नसबनामा मिलता नहीं है। कुरान करीम ने इसकी जो सिफत बयान की, हम्माज़ मशाइम बिनमीम मन्नाइ मौतदिल अतीम उतुल्लिम बाद ज़ालिक ज़नीम, इस सब के बाद वो बदनाम जमाना है, यानी इसका नसब नहीं है, कोई हकीकी बाप नहीं इसका। ये अपनी माँ के पास पहुंचा और माँ से कहा कि माँ ये ऐसा ऐसा कुरान करीम में मेरे लिए बयान किया गया है, मेरी सिफत बयान की गई, ये ईमान नहीं लाया अभी तक और लाएगा भी नहीं। तो कहा कि माँ ऐसा क्या बात सही कहा, माँ मेरे अंदर मैं ये सिफतें तो पा रहा हूं लेकिन आखिर में ये जो मेरे लिए बयान किया है कि उतुल्लिम बाद ज़ालिका ज़नीम, इसमें तो मेरे नसब के ऊपर उंगली रख दी है कि मैं हरामी उन नस्ल हूं, मैं सगे बाप का नहीं हूं। क्या है माम, किस्सा क्या है बता दे। बाज़ रिवायत से पता चलता कि इसने खंजर निकाला और खंजर निकाल के माँ के सीने पर बैठ गया कि बताती है कि नहीं। तो माँ ने कहा कि देख असल में तेरे बाप के पास बहुत जायदाद थी, मानो दौलत बहुत ज्यादा थी और तेरा बाप जो है वो बच्चे पैदा करने की कुदरत नहीं रखता था, उसके अंदर मर्दानी ताकत नहीं थी कि बच्चे पैदा कर सके। तो मुझे भी ये खतरा हुआ, मुझे ये डर हुआ कि तेरे बाप के बाद ये सारी दौलत को कौन संभालेगा, वारिस कौन होगा। तो फिर मैंने मुंह काला करवाया था अपने गुलाम से, अपने गुलाम से मुंह काला करवाया था और उसके नुत्फे से तू पैदा हुआ। तू बाप, तेरे बाप, तेरा बाप जो है ये असली तेरा बाप नहीं, जो मेरा शोहर है वो तेरा बाप नहीं है, तो हराम नसल, बाकी जो कुरान ने कहा वो सही है। तो ये वलीद इब्ने मुगैरा, इसका मकाम इसकी कौम के अंदर बहुत ज्यादा था। ये वलीद इब्ने मुगैरा के पास सारे जमा हुए कि देखो हज का सीजन आ रहा है,
हज का मौसम आ रहा है और हज के दिनों में होगा क्या, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके साथी थोड़े थोड़े दूर जगह पर जाकर बैठ जाएंगे और ईमान की दावत देंगे तो ये सैलाब को रोकना बहुत मुश्किल हो जाएगा। ईमान लोग कबूल कर लेंगे, हमारी धज्जियां उड़ जाएगी, हम क्या करें। हमें कोई सर जोड़कर कोई मशवरा करना चाहिए कि हम क्या करें इसके लिए। तो सब आपस में उकबा इब्ने मुईद, अस्वद, अनसी और दीगर उतबा, शैबा, रबिया, उमैया, ये सारे लोग बैठे हुए हैं और ये सारे लोग कोई कहने लगा कि एक काम करो, काहिन कहो मोहम्मद को, फाल देखने वाला नजूमी है। कहा नहीं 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 नहीं, मैं खुद फाल देखने वाला, मैं नजूमी हूं। वो वलीद कहने लगा मैंने बड़े बड़े फाल देखने वालों को भी देखे और मैं चैलेंज करता हूं, मेरे से बड़ा फाल देखने वाला कोई नहीं है नजूमी, लेकिन मैं कह सकता हूं कि मोहम्मद वो चीज नहीं है। सुन लो, मोहम्मद के पास जो चीज है वो हक है, लेकिन करे क्या, हमारी नाक का मसला है। तो किसी ने कहा कि उनको मजनून और दीवाना कहा जाए। कहा मैं जुनून और दीवानगी के हालात से भी बहुत वाकिफ हूं, मोहम्मद के कलाम के अंदर कहीं दीवानापन मालूम नहीं होता। तो कहा फिर इसको शायर कह दे कि शायर जो लोग होते हैं वो सिर्फ तसव्वुर में बातें करते हैं, तखय्युलात में बात करते हैं। इसलिए अगर आपने कोई शायर को देखा जो शेर शायरी लिखते हैं तो हमेशा देखना वो ऐसा बैठे हुए रहते हैं, ये उंगली दांत में चबाई है या तो ऐसा रखा हुआ है, वो दुनिया में मस्त है, मगन है, वो खोए हुए हैं, वो टॉयलेट में भी गए तो आधे घंटे से कम नहीं निकलते। वैसे टॉयलेट को तो हिंदी में शौचालय कहते हैं, यानी सोचने की जगह। वो एक लतीफा मशहूर है, एक शायर साहब बैतुल खला में गए टॉयलेट में और अंदर से शेर तैयार करके निकले, तो किसी मजाकी दोस्त था, अब वो उसको जाकर कहा कि देख एक ताजा, बहुत ताजा शेर मैंने अभी तैयार किया, मैं तुझे सुनाता हूँ। वो शेर, वो दोस्त बहुत बड़ा मजाकी था, तो जैसे ही इधर शायर साहब ने शेर सुनाना शुरू किया तो इन्होंने भी नाक पकड़ ली जोर से। कहा कमबख्त मैं शेर सुनाता हूं तो तू नाक काय को पकड़ लेता। तो कहा टॉयलेट में बैठ के लिख के लाया है ना, इसलिए बदबू इसमें भी आ गई है। बहरहाल तो शायर लोगों का काम सोचना है, तसव्वुर, बस वो किसी की खूबसूरती को देख ली तो वो देखते रहते हैं, फिर खूबसूरती को देखकर उस पर कलाम करते हैं। तो शायर का जो कलाम होता है वो आमतौर पर तसव्वुर पर मबनी होता है, वो ख्यालात पर होता है, वो काल्पनिक हुआ करता है। तो बहरहाल यहां पर ये कहा कि मोहम्मद को शायर कहा जाए तो वलीद ने कहा मुझसे बड़ा शायर कोई है अरब की सरजमीन पर, मुझसे भी बड़ा कोई शायर है तुम्हारे नजदीक तो बताओ। मैं शायरी को जितना जानता हूं तुम लोग शायरी को उतना नहीं जानते, तुम लोग शायरी को उतना नहीं समझ सकते जितना मैं शायरी को समझ सकता हूं। मैं यकीन से कहता हूं कि मोहम्मद शायर नहीं है। तो किसी ने कहा साहिर कह दिए तो जादूगर, सीन अलीफ हा और रा, साहिर, हम साहिर कह दे तो जादूगर। कहा कि जादूगर कहने के लिए भी कोई जवाब तो होना चाहिए ना हमारे पास, जादू के अंदर जो चीजें होती है मैं जादू के फन से भी वाकिफ हूं, मैंने जादू का भी कोई कमाल मोहम्मद में नहीं देखा। फिर खुद बहुत सोचने लगा, इन्नहू फक्कर व कद्दर, बहुत सोचने लगा और कहा कि हाँ देखो मजनून नहीं कह सकते, काहिन नहीं कह सकते, शायर नहीं कह सकते, साहिर कह सकते जादूगर। वो भी इसलिए कि इसने ईमान की दावत दी तो किसी एक भाई ने कबूल की, एक भाई ने न कबूल नहीं की, तो घर में झगड़ा हो गया, माँ बेटे में झगड़ा हो गया, बाप बेटे में जुदाई हो गई, रिश्तेदारों में आपस में जुदाई हो गई। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जादूगर है और अपने जादू से इसने रिश्तेदारियां तोड़वा दी है, हम ये कह सकते हैं। है तो नहीं, क्योंकि इसके पास जो कलाम है मैं यकीन से कहता हूं वो इंसानी कलाम नहीं, हमारे बस की बात नहीं कि ऐसा कलाम कह सके, ये कलाम अल्लाह का है। लेकिन करे क्या, मसला नाक का है। वो नाक पकड़ के कहने लगा कि ये नाक का मसला है इसलिए हम कबूल नहीं करते। ये कहकर अलग है कि हम साहिर यानी जादूगर है ये बात चलाए, मामला मुश्किल होगा कि ये लोगों ने चला तो दी। जब हज का जमाना आया तो इन्होंने हुजूर के लिए थोड़ी थोड़ी दूर आदमी खड़े कर दिए और कहा देखो मक्का में जाओ तो संभल कर जाना, वो अब्दुल मुत्तलिब का पोता मोहम्मद, उसने ईमान का दावा किया है और नबुवत का वो ऐलान कर रहा, तुम लोग बातों को कबूल मत कर लेना, कहीं उसकी बातों में मत आ जाना, वो तो जादूगर है। जब इतना प्रोपेगंडा किया जाता है तो इंसान की तबीयत कैसी है, जिस चीज से उसको रोका जाता है उसकी तरफ ज्यादा माइल होती है। इसलिए अपने घर में बच्चों को देखिए, जब बच्चे बहुत शरारत पर उतर आए तो फिर आप उनको रोकेंगे तो वो जानबूझकर करेंगे सताने के लिए, तो बाद मर्तबा कहते कि छोड़ दो नहीं ये जिद पर आ गया है, हम जो कहते वो करके रहेगा तो वो काम रोक देना पड़ता है। तो ऐसा ही मामला हो कि मक्का में जितना रोका ये लोगों ने, लोग बेवकूफ थोड़े थे,
अकलमंदी थी, तो लोगों ने बात को क्या कि रोका जा रहा, बात में कोई दम है, हमको पढ़ना चाहिए, हमको करीब जाना चाहिए। तो कितने लोग तो वैसे ही वो तहकीक के लिए कि क्या हो रहा है, लोगों में आदत होती है ना तजस्सुस की कि क्या हो रहा है, कौन पढ़ा हुआ, ये क्या कह रहा है, इस तरीके से लोग तजस्सुस के लिए हुजूर के करीब आए और अल्हम्दुलिल्लाह कई लोगों ने ईमान कबूल कर लिया। कभी कभी प्रोपेगंडा किया जाता है, प्रोपेगंडा बहुत अजीब अंदाज का होता है। आपको मालूम होना चाहिए दुनिया में एक सलमान रश्दी नाम का एक शख्स है, जिसके वो शैतानी वर्सिस बड़ी खतरनाक की किताब, जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी भी की थी। उस वक्त ईरान ने फतवा दिया था, खोमेनी जो था उसने, और ये कहा था कि इसको कत्ल कर दिया जाए। और तो मैंने कहा कत्ल करवाना मकसूद नहीं है, बल्कि इसको फेमस करना और मशहूर करना मकसूद है इसका, इसलिए कि कोई हुकूमत किसी के कत्ल का फैसला कर ले तो उनके लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। उन्होंने कुछ नहीं किया, बल्कि रातों रात मार्केट में उसकी जो किताबें थी वो बिक गई। तो उसकी किताबें बिकवानी थी। दुनिया शीअत को नबी से कभी मोहब्बत हो सकती है? मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को के साथ दुनिया शिया और दुनिया रावदियत को कभी मोहब्बत हो सकती है? क्या वो शैतान अगर किसी के साथ मोहब्बत की बात करे तो उसमें भी अदावत होती है? तो मामला यही था कि अगर उसने वो ऐलान किया था मोहम्मद सलमान रश्दी के कत्ल करने का, तो कत्ल करवाना मकसूद नहीं था, बल्कि उसको और मशहूर करना मकसूद था कि लोग उसकी किताबों को पढ़ लेवे और वो देखे कि मोहम्मद की बुराई दुनिया में कैसे फैल सकती है। तो ये काम उसने तो किया था। बहरहाल इसी तरीके से यहां पर मक्का वालों ने प्रोपेगंडा जब हुजूर के लिए किया कि ईमान मत लाना, वो तो जादूगर है, तो मदीना वाले और दूसरे अतराफ के लोग जो हज के लिए आए थे वो तो हुजूर के करीब आ गए और उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह ईमान कबूल कर लिया। तो इनका तो गलत, ये प्रोपेगंडा जो था उसका गलत असर हुआ, लोग करीब आए और ईमान कबूल किया। बहरहाल जब ईमान की बातें बढ़ती चली गई तब ये लोग हैरान है। ये सारे हुजूर के चचा अबू तालिब के पास आए और अबू तालिब को आकर कहा कि तुम अपने भतीजे को रोक दो, ये जो कह रहा हमारे बुतों की बुराई बयान करता हमसे बर्दाश्त नहीं होता, तुम्हें अपने भतीजे को रोकना है या नहीं रोकना है? तो कहते हैं कि अबू तालिब ने बहुत नरम गरम बातें करके इनको समझा कर भगा दिया कि जाओ, ये चले गए। लेकिन थोड़े दिन हुए, थोड़ा अरसा, और कहा कि अबू तालिब तुमने रोका नहीं है, अब तो ये है कि या तो हम कत्ल हो जाएंगे या तेरे भतीजे को कत्ल कर देंगे, अब आर पार की लड़ाई लड़ लेनी पड़ेगी, या तो तेरे भतीजे को हम कत्ल कर देंगे या तो तेरा भतीजा और उसकी जमात हमारे ऊपर हावी होकर हमको कत्ल कर देगा, अब जीना नहीं है, बस ये तो मारो या मरो के ऊपर आ जाना है हमको, रोक दो तुम अपने भतीजे को। चचा अबू तालिब हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे और कहा कि चचा की जान, बहुत प्यारे अंदाज में कहा, चचा की जान, ए मेरी जान, बेटा देखो तुम काय को उनके बुतों की बुराई बयान करते हो, तुम अपने ऊपर भी रहम करो और मेरे ऊपर भी रहम करो, अब मैं बुढ़ा हो चुका हूं, मैं तुम्हारा साथ तो देता हूं लेकिन जरा रहम करो तो अच्छी बात है तुम इस तरीके से। तो लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को यह अंदाजा लगा कि चचा अबू तालिब मेरी मदद करने से अब कतरा रहे हैं, वो कमजोर हो गए हैं, या तो मेरी मदद नहीं करना चाहते। तो कहा चचा सुन लीजिए, अगर मेरे एक हाथ में सूरज और एक मेरे हाथ में चांद ये लोग लाकर रख देवें, तब भी मैं जो दावत लेकर आया हूं वो दावत से मैं बाज नहीं आऊंगा, अगरचे मेरी जान ले ले, मुझे उसकी कोई परवाह नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने चांद और सूरज से मुराद जो है वो दीन लिया है, कि कुरान करीम ने खुद उसको कहा कि युरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाही बिअफवाहिहिम, ये लोग अपनी फूंकों से और अपने मुंह से आपके नूर को बुझाना चाहते हैं, लेकिन वल्लाहु मुतिम्मु नूर, अल्लाह ताला अपने नूर को मुकम्मल करके रहेगा, अल्लाह अपने नूर को पूरा करके रहेगा। तो गोया वो नूर जो ईमान का नूर है वो चांद और सूरज के नूर से भी बहुत ज्यादा है। इसीलिए कहा नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कि चचा जो चीज मैं लेकर आया हूं वो ये चांद और सूरज से भी बहुत ज्यादा अफजल है, अगर चांद और सूरज को तोड़ लाए और मेरे हाथों में रख दे, मुझे उसका मालिक बना दे, तब भी मैं अपनी दावत देने से बाज नहीं आऊंगा, ये तो काम होता ही रहेगा। तो ये कहने लगे अबू तालिब कि बेटा दिल, ये कहकर हुजूर रोते हुए उठ गए, वहां से आंखों में आंसू आ गए और रोते हुए उठ गई चचा को ये कहकर। तो चचा ने आवाज दी, ए चचा की जान, ओ चचा की जान, ओ मेरी जान, कहां जाता है, तो आजा बेटा करके बुलाया हुजूर को। कहा बेटा
तुम ये समझे कि मैं तुमसे आजीज आ गया हूं, मैं तुमसे बेजार हो गया हूं। बेटा ऐसा नहीं मेरे प्यारे, तुमको नाराज होने की जरूरत नहीं। जाओ अब अलल ऐलान दावत दो, अब ऐलान खुल्लम खुल्ली दावत दो। किसकी मजाले कि तुम्हारा रास्ता रोक कर देखते, मैं भी रास्ते में आ जाता हूं, मैं खड़ा हो जाऊंगा, मैं पूरी तुम्हारी मदद करूंगा। ये कहकर अबू तालिब ने हुजूर को साथ दिया और उनको कह दिया कि मेरा भतीजा तो दावत देता रहेगा। फिर एक दिन ये लोग आए और कहा कि अबू तालिब, तुम्हें अपने भतीजे को रोकना है या नहीं रोकना है? एक अरब का बहुत खूबसूरत नौजवान है जिसका नाम है अम्मारा इब्ने वहीद, अम्मारा इब्ने वहीद बहुत खूबसूरत नौजवान है। कहा एक काम करो अबू तालिब, तुम ये अम्मारा को ले लो, इसको तुम अपना भतीजा बना लो, इसको तुम अपना बेटा बना लो, और ये बहुत खूबसूरत है और अच्छा नौजवान, होशियार और अक्लमंद भी है, तुम्हारा भतीजा हमको दे दो ताकि हम इसको कत्ल कर देवे, ताकि हम इसको कत्ल कर देवे, क्योंकि इसने तो हमारे बुतों के खुल्लम खुली बुराई बयान करने लगा, अब हमसे वो बर्दाश्त नहीं होता, लिहाजा तुम ये करो कि तुम्हारा भतीजा दे दो, इसको तुम रख लो, हम तुम्हारे भतीजे को कत्ल कर देते हैं। अबू तालिब ने कहा ये कैसी बेवकूफ बात है कि कोई आदमी अपना बेटा और अपना भतीजा, क्या अपना रिश्तेदार किसी और गैर के बदले में दे देगा? तुम्हारा भतीजा, मेरा भतीजा कत्ल करने के लिए तुमको दूं और गैर का बच्चा फिर से मैं पालूं, ये कौन सी अकलमंदी की बात है? चलो जाओ यहां से, ये कुछ नहीं हो सकता। क्या कि सबको निकाल दिए तो हजरत मुतइम इब्ने अदी वो अबू तालिब से कहने लगे, मुतइम कहने लगे कि अबू तालिब तुमने बहुत गलत फैसला किया, अरब वाले इतनी अकलमंदी की बात लेकर आए थे, इतनी अच्छी बात लेकर आए थे कि तुम्हें बदल दिया कि तुम भतीजा रख लो और वो भतीजे को दे देते, जिसने सारी अरब के अंदर तफरेका मचा रखा है, और तुम ये की बात नहीं मानते, जाओ हम भी तुम्हारी सुनने के लिए तैयार नहीं। हालांकि हजरत मुतइम इब्ने अदी आगे चल के मुसलमान हो जाते, ये तो ईमान ले आते। बहरहाल कुफारे मक्का बड़े परेशान है, अब करे तो क्या करे, ये लोगों ने आपस में मशवरे हरम में बैठकर चुपके चुपके मशवरे करना शुरू कर दिए और साथ के अंदर मशवरा करके क्या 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 करना चाहिए। तो उतबा शैबा ये सब जमा हुए, उतबा को बड़ा बनाकर डेलीगेशन का वफ्द का बड़ा बनाया, कहा कि काम करो हम सब यहां बैठते, तुम जाओ मोहम्मद के पास और तुमसे जो हो सके वो ऑफर दे दो, वह ब्लैंक चेक और ऑफर जो देनी है मोहम्मद को, तुम चेक दो ऑफर दो जो कहना हो। तो ये आया और कहा कि मोहम्मद तुमको अरब की जिस बेटी से शादी करना हो हम करवा देने के लिए तैयार है, तुम ये जो दावत दे रहे हो इसका मंशा क्या है, शादी करना है हम तुम्हारी शादियां करवा देते, कितनी शादी करना चाहते हो चलो तुमको शादी करवा देते, तुम शादी कर लो। फिर कहा या तो मोहम्मद अगर तुमको मालो दौलत चाहिए तो हम पूरे कुरैश वाले और अरब वाले आपको इतना मालदार बना देते हैं कि आपके हमसरी का पूरे अरब के अंदर हिजाज के अंदर कोई आपके मुकाबले का मालदार नहीं होगा, हम आपको इतना मालदार बना देते हैं। अगर आपको हुकूमत करना है, हम पर हाकिम बनना है, तो हम तुमको अपना हाकिम बना देने के लिए भी तैयार है, क्या चीज चाहिए तुमको, तैयार हो जा मोहम्मद, देखो हमारी बातें मानो। खूब लंबी चौड़ी तकरीर करने लगा तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सुनते रहे सुनते रहे। उसके बाद कहा कि क्या हुआ, सुना चुके, खत्म हो गई तुम्हारी बात, अब मेरी सुनो। ये कहकर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सूरह हामीम सजदा उसकी आयतें पढ़ना शुरू की आहिस्ता। वो कहते हैं कि उतबा पीछे हाथ टेक कर ऐसा बैठ गया और बस ठंडी आहें भरता रहा, ठंडी आहें भरता रहा, और आखिर में जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पहुंचे, फैन आरदू फकुल अंदरतुकुम, यानी कि फैन आरदू अगर ये लोग एराज करने लगे, बेतवज्जुही करे, आपकी मजाक उड़ाए और आपकी बात न माने, तो आप कह दीजिए कि मैं तुमको फकुल अंदरतुकुम साइकतम मिस्र साइकत आदिम व समूद, जो बिजली गिरी थी, जो कड़ाके हुए थे, जो खतरनाक गैबी धड़ाके और आवाज भी थी कौम समूद और कौम आद पर, ए मेरी कौम के लोगों मैं उसी आजाब से तुमको डराता हूं। इतना कहना था कि वो उतबा खड़ा होगा और हुजूर के मुंह पर हाथ रख दिया, बस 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 समझ गया, बस ऐसी बात मत करो, मुंह पर हाथ रख दिया कि मत पढ़ो, अब हमें सुनने की ताकत नहीं, बद्दुआ मत करो कि हमारे पर कोई ऐसा आजाब आए। उतबा उठ गया, जब उतबा उठकर गया तो कदम लड़खड़ा रहे, तो कौम के लोगों ने देखा, अबू जहल वगैरह ने कहा अल्लाह रहम करे मुसीबत आई है, कुछ ऐसा लग रहा है कि उतबा भी साबी हो गया है, उतबा भी बदल गया है, उतबे का वो रंग नहीं है, वो ताकत नहीं है, वो जज्बात नहीं है, वो हालात नहीं है, ये क्या मामला, उतबा बदल तो नहीं गया।
जाकर बैठा। उतमा ने कहा कि देखो मेरी बात मानो, मैं मोहम्मद के पास जो कुछ है उसको बहुत कुछ समझ गया, बहुत करीब से देखा कि वो अल्लाह का कलाम है, वो इंसान का कलाम नहीं। ऐसी फसाहत, ऐसी बलागत, ऐसा मीठा, ऐसा अजीम और बुलंद कलाम वो नहीं है, किसी का नहीं, ये अल्लाह का कलाम है। बेहतर बात है, मेरा मशवरा है, मैं उनके करीब से आया हूं, तुम लोग कबूल कर लो, देखो उनको अपना सरदार तस्लीम कर लो, जो कहते बात मान लो। एक दिन वो आएगा कि वो गालिब आ जाएंगे, अगर वो गालिब आ गए तो अरब वालों तुम्हारी इज्जत है कि भाई कौन है, अरब है, तो सारी दुनिया के अंदर अरब की तारीफ की जाएगी, मेरी बात मानो, पूरे अरब की दुनिया में तारीफ आए। और अगर ये इसका सिक्का नहीं चल सका, हवा निकल गई, तो फिर तुम गालिब आ ही जाओगे, लेकिन मैं तो कहता हूं बात सही है। सब कहने लगे लो देखो कैसा है, इसको आर दिलाए, शर्म दिलाए, ये ईमान कबूल नहीं कर सका। ये तो हालांकि समझ चुका था कि हक है, लेकिन ये जितने हैं अबू जहल है, अबू लहब है, ये सारे लोगों को शर्म आती थी कि अपने बाप दादा का दीन छोड़ दे। बहरहाल फिर ये लोगों ने कहा चलो मोहम्मद अब सुलह कर लेते हैं, सुलह इस तरीके से, एक दिन तुम हमारे माबूदों की इबादत करो, एक दिन हम तुम्हारे माबूदों की इबादत करेंगे। इस पर हक तबारक तआला ने कुरान करीम की आयत नाज़िल फरमाई, वो क्या है उसके लिए कल तक का इंतजार कीजिए। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيديك الخير إنك على كل شيء قدير اے الله آپ قدرت والے ہیں آپ طاقت والے ہیں दुनिया का जर्रा जर्रा, कायनात का जर्रा जर्रा आपकी कुदरत में है, दुनिया की कोई चीज आपकी ताकत से बाहर नहीं हो सकती। ए अल्लाह आप बड़े हैं, आप सच्चे हैं, आप ताकत वाले हैं, आप कुदरत वाले हैं, सबका बस आप पर है, आप पर किसी का बस नहीं चल सकता। सारी चीजों के मालिक और खालिक आप हैं, हम आपके आजिज और बेबस बंदे हैं, हम आपके आजीज और बेबस और बेकस बंदे हैं। मौलाए करीम हम आपकी तारीफ का हक वही करते हैं, वही तारीफ बयान करते हैं जो आपको अपनी शायन शान पसंद है। ए अल्लाह हम आपकी तारीफ का हक अदा नहीं कर सकते, आपके शुक्रिया का हक अदा नहीं कर सकते, आपकी नेमतें बेशुमार है, आपके एहसानात बेशुमार है। ए अल्लाह हम आपके एहसानात और नेमतों को गिन नहीं सकते। मौलाए करीम हम आपके नेमतों के नाशुक्रे और नाकदरे हैं। ए अल्लाह हम सब की तरफ से हमारे आका व मौला जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर सलात व सलाम नाजिल फरमा। ए अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा, खताओं से दरगुजर फरमा, गुनाहों को नेकियों से तब्दील फरमा, गुनाहों को नेकियों से तब्दील फरमा, गुनाहों को माफ फरमा। ए अल्लाह हमें मरने से पहले पहले अपने इख्तियार से गुनाहों के छोड़ने की ताकत नसीब फरमा, हम अपने इख्तियार से गुनाह को गुनाह समझकर छोड़ दे ऐसी तौफीक नसीब फरमा दे। गुनाहों की नफरत नसीब फरमा मौला, गुनाहों की नफरत नसीब फरमा, गुनाहों से नफरत नसीब फरमा, गुनाहों से हिफाजत फरमा। ए अल्लाह अपनी अमान नसीब फरमा, अपनी हिफाजत नसीब फरमा, शैतान के हवाले न फरमा, इबलीस के हवाले न फरमा, शैतान की चाल से इबलीस के धोखे से हम सब की हिफाजत फरमा। शैतान हमारा दुश्मन है, इस बात को समझने की तौफीक अता फरमा। मौलाए करीम तो हमारी पेशानियों के बाल पकड़ पकड़ कर हमको नेकियों की तरफ ढकल दे, नेकियों की तरफ खींच ले, पेशानी के बाल पकड़ पकड़ कर हमको नेकियों की तरफ खींच ले। ए अल्लाह नेकियों में माइल कर दे, नेकियों की तरफ लगा दे, नेकियों का जौक नसीब फरमा, नेकियों का शौक नसीब फरमा। मौला माफ कर दे अल्लाह, अल्लाह हम तमाम को माफ कर दे अल्लाह, अल्लाह माफी मांगते हैं, तेरे पुराने मुजरिम हैं, इकरारी मुजरिम हैं, पुराने पापी हैं, हमसे बड़ा गुनहगार कोई नहीं है। मौला सच्चे दिल से कहते हैं कि हम गुनहगार हैं, हम मुजरिम हैं, हम पापी हैं, हमने तेरी नेमतों को इस्तेमाल कर करके तेरी नाफरमानियां की है। ए अल्लाह न मस्जिदों का ख्याल किया, न मदारिस का ख्याल किया, न हरम का ख्याल किया।
ए अल्लाह धटाई के साथ गुनाह करते रहे, कुल्लम कुल्ले गुनाह करते रहे, ए अल्लाह लेकिन तू करीम है, तू हलीम है, तूने बुर्दबारी से काम लिया, तूने सत्तारी से काम लिया, तूने हमारे अयूब पे पर्दा डाल दिया, तूने सत्तारी का मामला किया, छुपा दिए हमारे गुनाहों को, मौला मैदान महशर में भी छुपा देना, दुनिया में भी अब्बास छुपाए रखना, मौला हमारे गुनाहों पर से पर्दा मत हटाना, अगर आप पर्दा हटा देंगे कोई थूकने के लिए तैयार नहीं होगा, हमसे बड़ा जमीन पर गुनहगार कोई नहीं है, हमसे बड़ा गुनहगार कोई नहीं है, मौला हमारे गुनाहों के नहुसत से और उसके असरात से हमारे बीवी बच्चों को पाक फरमा, भाई बहनों को पाक फरमा, करीब और दूर के रिश्तेदारों को पाक फरमा, पूरी उम्मत मुसलिमा को पाक फरमा, हमारे गुनाहों के नहुसत का असर दुनिया वालों को मत पहुंचाइयो, मौलाए करीम मौलाए करीम, जहां कहीं आपका अजाब नाजिल हुआ है, ए अल्लाह हम माफी मांगते हैं, तेरे अजाब की हर शक्ल से, अपनी पकड़ की हर शक्ल से हम सब की हिफाजत फरमा, अपनी नाराजगी की हर शक्ल से हमारी हिफाजत फरमा, आप राजी हो जाइए अल्लाह, ए अल्लाह आप राजी हो जाइए, हमें अपनी जात से राजी फरमा लीजिए, दो आशरे रमजान के पूरे हो गए, हमें पता नहीं हमारी मगफिरत हुई है या नहीं, ए अल्लाह हम अपनी मगफिरत का आपसे सवाल करते हैं, जहन्नम से नजात का सवाल करते हैं, ए अल्लाह अमल तो कोई भी एक ऐसा नहीं है जिसको पेश करके यूं कह सके कि इसकी बरकत से माफ फरमा दे, ए अल्लाह सिर्फ इतना कह सकते कि आज हाथ उठाने की तौफीक अता फरमाई, आपके सामने हमने हाथ उठाए हैं, आपको हम अपना अल्लाह मानते हैं, आपको हमारा अपना माबूद मानते हैं, हम आपको अपना रब मानते हैं, हमारा ईमान है, ये भी ईमान और यकीन है कि दुआओं से काम बनते हैं, आप ही कामों को बनाते हैं, आपके कब्जे कुदरत में है, आपकी मर्जी और इजाजत के बगैर कोई काम बना नहीं सकता, ये कामों के बनाने वाले, ये हाजतों को पूरा करने वाले, ये बीमारों को शिफा देने वाले, मरहूमों को माफ करने वाले, ए मुजरिमों को माफ करने वाले, ए कमजोरों को कुव्वत देने वाले, ए, ए, ए बच्चों की ए बच्चों को जवानी देने वाले, ए जवानों को बुढ़ापा देने वाले, ए कायनात और दुनिया का निजाम चलाने वाले अल्लाह, ए चांद और सूरज के मालिक और खालिक, ए जमीन और आसमान के मालिक और खालिक, ए आसमान को बुलंद करने वाले अल्लाह, ए जमीन को बिछाने वाले अल्लाह, ए आसमान का सहारा देने वाले अल्लाह, इतनी खूबसूरत दुनिया बनाने वाले अल्लाह, ए हमारे मालिक, हम आपके सामने अपने गुनाहों की माफी मांगकर आपसे दरख्वास्त करते हैं कि आखिरी दम तक हमारे ईमान की हिफाजत फरमा, दुनिया से जाए तो इस हाल में जाए कि आपका कलमा हमारी जबान पर जारी हो, आपका नाम लेते लेते दुनिया से आए, आपका कलमा पढ़ते पढ़ते दुनिया से आए, आपका कलाम हमारी जबान पर जारी हो, इस हाल में आए कि आका का सामने मुकाबला हो, आका की मुलाकात हो, उससे पहले हमारा आका हमसे राजी हो चुके हों, हमारे आका को हमसे राजी कर देना, बल्कि दुनिया में मदीने मुनव्वरा की रोजे अकदस की ऐसी हाजरी नसीब फरमा कि हमारे आका हमसे राजी हो चुके हैं, तेरे दरबार की हाजरी भी ऐसी नसीब फरमा दे कि तू राजी हो चुका हो, हम में से किसी को हज से महरूम न फरमा, उमरा से महरूम न फरमा, बार बार के मकबूल और मबरूर उमरा और हज नसीब फरमा, घरों के झगड़ों को दूर फरमा, घरों के झगड़ों को दूर फरमा, नाइतफाकियों को दूर फरमा, औलाद से जो परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर फरमा दे, औलाद को नेक बना दे, सालेह बना दे, आंखों की ठंडक बना दे, घरों में इत्तेफाक इत्तेहाद मवद्दत मोहब्बत नसीब फरमा, तेरे कितने बंदे ऐसे हैं मौला जो पिछले साल हमारे दरमियान में मौजूद थे, आज इस साल वो हमारे दरमियान में नहीं है, खुसूसी तौर पर हमारे हजरत मौलाना मुस्तफा साहब नव्वर अल्लाह मरकदहु, अल्लाह उनकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमा, उनके इल्म से हमें फायदा पहुंचा, माला माल फरमा, उनकी मगफिरत फरमा, उनके दर्जात को बुलंद फरमा, उनके औलाद का तो जामिन बन जा, ए अल्लाह उनके फैज को आम फरमा, ताम फरमा, जारी और सारी फरमा, और कितने लोग हैं जिनके रिश्तेदार यहाँ बैठे हुए हैं उनके रिश्तेदारों की मगफिरत फरमा, सैयाद को हसनात से मुबद्दल फरमा, दर्जात बुलंद फरमा, मौला माफ फरमा दे, मौला बहुत से अंदर भी बीमार बैठे हैं,
जिंदगी भर के रोगी और मुजरिम, जिंदगी भर के रोगी और बीमार है। ऐसी बीमारियां हैं कि आखिरी दम तक दवाएं खाना है, इलाज करवाना है। तबीब और डॉक्टर ही दुनिया ने ला इलाज बीमारी कह दी, लेकिन एक कादिर मुतलक, एक कादिर कय्यूम अल्लाह, आप किसी दवा के मोहताज नहीं है, आप किसी सबब के मोहताज नहीं है। ए अल्लाह, सबकी आमीन कबूल फरमा ले मजमे के, और जहां जहां आमीन हो रही तमाम बीमारों को शिफाए कामिला आजिला दायमा नसीब फरमा, शिफाए कुल्ली नसीब फरमा, हमारे हर मामले में आफियत नसीब फरमा। कर्जदार बंदे बैठे हुए हैं, परेशान हाल है, कर्जा पूरा होने की कोई शक्लें नजर नहीं आती। ए अल्लाह, कभी तो जान दे देने को जी चाहता होगा, वो जलील और रुस्वा हो रहे। ए अल्लाह, ए खजानों के मालिक, उनके कर्जों के पूरा होने की शक्लें पैदा फरमा दे। परेशान आलों की परेशानियों को दूर फरमा। जो जो हाजत लेकर बैठे हैं, जो हाजतें लेकर बैठे हैं, जल्द अज जल्द आफियत के साथ, सहूलत के साथ, खैरियत के साथ, ए अल्लाह अपने खजाने गैब से उनकी हाजतों के पूरा होने की शक्लें पैदा फरमा दे। ए अल्लाह, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जितनी खैर मांगी सब अता फरमा, जितनी चीजों से पना मांगी उससे पना नसीब फरमा, हमारी दुआओं को रद्द न फरमा, कबूल फरमा। नाम बनाम हमारे आका को हम सब की तरफ से अपनी शान शान सलात व सलाम अता फरमा, अपनी शान शान बेहतरीन बदला नसीब फरमा। आका की दुआओं और सहाबा की दुआओं पर आमीन, हमारी आमीन को उससे मिलाते हुए दुआ को कबूल फरमा ले। जज़ाल्लाहु अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.